मुफ्ती ऑनलाइन में हाजिर हैं। मैं हूं आपका होस्ट कारी अताउल मन्नान वारिसी। आज हमारे साथ प्रोग्राम में हमारे मेहमान मुफ्ती सहावत मुरीन नईमी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इसी तरह मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इसी तरह मेरे साथ साइमा नज़ीर जो कि एजुकेशनिस्ट भी हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं, वो भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से करेंगे। तिलावत कलाम पाक की सआदत मुफ्ती सहावत मुरीन नईमी साहब करेंगे। जी मुफ्ती साहब तिलावत फरमाइएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ جزاك الله ما شاء الله جزاك الله مفتي صاحب بہت اچھی تلاوت کی اللہ تعالی آپ کو جزا خیر عطا فرمائے ناظرین آج کا ہمارا ٹاپک ہے ہیومن رائٹس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انسان کے بنیادی حقوق کے متعلق بھی بہت خوب ارشاد فرمایا اور یہ ارشاد فرمایا کہ کسی مسلمان یا غیر مسلم کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ وہ کسی انسان کی جان مال اور عزت و آبرو پر حملہ کرے اسلام میں اس کو حرام قرار دیا گیا اسی متعلق ہم آج بات کریں گے ہمارے ساتھ سائمہ نظیر صاحب موجود ہیں جو کہ ایجوکیشنسٹ بھی ہیں ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ بھی ہیں تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو یہ ارشاد فرما دیا کہ کسی بھی غیر مسلم یا مسلمان پر یہ حلال نہیں ہے کہ وہ کسی بھی انسان کو نقصان پہنچائیں وہ جان کے متعلق ہو یا اسی طرح آبرو کے متعلق ہو کسی بھی حوالے سے ہو تو اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے سائمہ نظیر صاحب آپ اس بارے میں شکریہ سب سے پہلے سلام کے لیے میں بہت بیسک سی بات سے شروع کروں گی بیکاز میرا تعلق بیکاز تعلیم سے ہے چھوٹے بچوں سے لے کر یوتھ تک کے ساتھ میرا ایوری ڈے یو نو ملنا جلنا بات چیت رہتی ہے اور بات بالکل یہی ہے کہ اسلام ایک ایسا خوبصورت دین ہے جو نہ صرف ہیومنس انسانوں کے رائٹس کے بارے میں بات کرتا ہے بلکہ امیجن کریں کہ وہاں اسلام کے اندر کیا جانور کیا پرندے ہر ایک کے بارے میں اتنا ان کے بھی حقوق کے بارے میں کتنی امپورٹنس دلائی گئی ہے اگر ہم بیک ان دا ہسٹری دیکھیں تو فتح مکہ اور آپ لوگ اس پہ بہتر کامنٹ کر سکتے ہیں فتح مکہ کے جو رولز تھے کہ جب یہ جنگ بھی لڑی جائے گی تو اس میں بھی کوئی درخت نہیں کاٹا جائے گا کسی بچے پہ ظلم نہیں ہوگا کسی بوڑھے پہ ظلم نہیں ہوگا عورت پہ ظلم نہیں ہوگا جس کے ہاتھ میں ہتھیار نہیں ہوگا اس کے ساتھ جنگ نہیں کی جائے گی جو پناہ لے لے گا یعنی جو اسلام قبول کر لے گا اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کر لے گا اس پر ظلم نہیں ہوگا سو اٹ از سچ اے بیوٹیفل دین اتنا خوبصورت دین ہے اور اب بھی ہم اگر ایسی سویلائزیشنز اور ایسی سوسائٹیز دیکھتے ہیں آج کے دور میں کہ جہاں پر بہت بیلنسڈ رولس کو فالو کیا جا رہا ہے قانون کو فالو کیا جا رہا ہے تو اور ہم اس کی ڈیٹیل دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو ہمارا دین 1400 سال پہلے بتا چکا ہے یو نو اب اس کی ایگزامپلس کیا ہیں کہ آپ ایسی سویلائزیشنس دیکھ لیں اور ہمارے ہی لوگ جب ویسٹ میں جاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر چیز خریدنی ہے تو قطار میں کھڑے ہونا ہے اپنی باری کا انتظار کرنا ہے وہ کیا ہے یہ حق ہے کہ آپ اپنے سے پہلے آنے والے کا حق اس سے نہیں چھین رہے اور اپنی ہی باری میں اپنی چیز خرید رہے ہیں اسی طرح رحم دلی کائنڈنیس جو ہم اسکول میں بچوں کو بھی سکھاتے ہیں اور ویسٹ اس کو کتنا فالو کرتا ہے کرٹسی
एक दूसरे के साथ सिला रहमी करना, अफू और दरगुजर करना, ये सारी वो क्वालिटीज़ हैं जो हम अपने बच्चों में डालना चाहते हैं, यहाँ पर भी स्कूल में, और बाहर के लोग इसको हमसे भी ज़्यादा बेहतर तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हैं। और जबकि इसकी असल ओरिजिन, इसकी ईजाद कहाँ से हुई? हमारे दीन से हुई। तो इस पर बहुत डिटेल में बात की जा सकती है। इंसान एज एन इंसान, एक इनफरादी तौर पर इंडिविजुअल, चाहे वो लड़का हो, बेटी हो, बेटा हो, वालिदैन हो, कोई बूढ़ा इंसान हो, कोई छोटा बच्चा हो, जिस यतीम है, तो उसके क्या हकूक हैं, इस कदर डिटेल में इस पर बात की जा सकती है। और इंशाल्लाह हम अभी आगे जैसे प्रोग्राम बढ़ता है इस पर ज़रूर करेंगे। बहरहाल मैं बेसिकली ये कहूँगी कि इस्लाम सिर्फ, और ये आई थिंक इट्स अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म, एंड आई होप आज यहाँ पर कोई यूथ हमें इस प्रोग्राम के तवज्जुद से कोई अच्छी बात सीखे इंशाल्लाह। मैं ये कहना चाहूँगी कि इस्लाम सिर्फ किताब में बंद एक कानून की लिस्ट या सिर्फ सवाब की नीयत से पढ़ने के लिए एक किताब नहीं है। बहरहाल वो सवाब तो है, बट इसके अलावा ये एक पूरा कोड ऑफ लाइफ है। ज़िंदगी का हर मामला कैसे आपने तय करना है, बात कैसे करनी है, सुनना कैसे है, कोई आए तो उसके लिए क्या करना है, ख़रीदारी कैसे करनी है, हर चीज़, मुआशरत, मईशत और घरेलू ज़िंदगी, हर चीज़ को गुजारने का एक पूरा कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है। आज के मुआशरे में कुज़ीन में रखते हुए इस्लाम हमें इंसानी बुनियादी हकूक के मुताबिक क्या देता है, ये बताइए। सही, मैं इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। आई थिंक आज इस बात को रिमाइंड कराना आई थिंक पहले से बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हमेशा से भी ज़्यादा ज़रूरत है, इस बात को जानना कि जब कोई इंसान इस दुनिया में आ जाए, एंड दिस इज़ व्हाट जो हमारी थेरीज हैं वो भी ये कहती हैं कि इंसान का बेसिक राइट क्या है, उसको सबसे पहले क्या दिया जाए, सेफ्टी दी जाए, इसको रोटी, कपड़ा और मकान दिया जाए, ये हर उस इनफराद, एक फ़र्द का राइट है। अब इसको नहीं देखना कि वो मुसलमान है या नहीं है, वो क्रिश्चियन है, वो हिंदू है, जो भी एक शख्स इस दुनिया में आ गया है उसकी बेसिक ज़रूरत क्या है, रोटी, कपड़ा और मकान। और उसके बाद फिर आप देखें तो क्या उसके लिए ज़रूरी है, ये मैस्लोस हायरार्की है, उसमें यह कहा जाता है कि सेकंड उस पे उसके लिए क्या ज़रूरी है, उसकी सेफ्टी, तो उसको प्रोटेक्ट किया जाए, उसको बिल्कुल। जी मुफ्ती साहब, आपसे भी जानते हैं इस सिलसिले में, आप बताइएगा कि इस मुआशरे को हम अगर जहन में रखें, हमारे जो मुआशरा आजकल में चल रहा है, तो इस्लाम इंसानी बुनियादी को क्या देता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्म सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लम। बहुत शुक्रिया कारी साहब, आपने इस हवाले से बात की, और ये एक वाकईतन एक बुनियादी मसला है हमारे इस मुआशरे का, कि शायद हम इस्लाम को उस तरह स्टडी नहीं करते जिस तरह करना चाहिए। जिस तरह अभी बात हुई कि इस्लाम का मकसद ये नहीं, इस्लाम से मुराद कुरान है, सुन्नत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगर कोई बंदा भी किसी मज़हब के साथ, किसी दीन के साथ ताल्लुक़ रखने वाला, अगर वो कुरान का मुताला इस माना में करता है, इससे हिदायत का हुसूल लेने के लिए, तो कुरान मजीद, फुरकान हमीद और तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल वाज़ कर दिया कि कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं आया, बल्कि कुरान तो आलमीन के लिए है। जिस तरह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मुबारक फरमान जिसका मफहूम उर्सिल तो इलन्नासी काफा, कि मैं तमाम की तरफ अल्लाह का रसूल बन के आया हूँ, और फिर कोई भी तबका इससे जो है वो मुस्तस्ना नहीं है। जो जो इस्लाम को पढ़ता जाएगा वो इस्लाम की आगोश में आता जाएगा, इस्लाम को पढ़ता जाएगा दामन रहमत में आता जाएगा, और रहम समेटता जाएगा और रहमतें समेटता जाएगा। जहाँ तक बात है कि इस्लामी तालीमात की, तो आप देखें कुरान मजीद फुरकान हमीद की वो आयत मुबारक, लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम किबल अल मशरिक वल मगरिब वलाकिन अल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वल मलाइकति वल किताबि वन नबीय्यीन वातल माल अला हुब्बिहि ज़विल कुर्बा, ये पारा नंबर 2 की आयत। और इसमें तफसीलन बता दिया गया कि सिर्फ नेकी ये नहीं कि तुम चेहरा मशरिक की जानिब कर लो, मगरिब की जानिब, शिमालन जनूबन, नहीं, बल्कि तमाम किस्म की नेकियां बता दी। और उसमें ये भी बता दिया कि तुमने एक दूसरे के साथ रहना कैसे है, तुमने एक दूसरे के साथ चलना कैसे है। हुजूर नबी, जिस तरह अभी फतह मक्का की बात हो रही थी, तो करीम अका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो हर किसी के हुकूक मुतय्यन फरमा दिए। आप देखें कि एक जो तर घास है उसको भी काटने का हुक्म नहीं है,
और किसी के घर को जलाने का हुक्म नहीं है, एक दूसरे के साथ मोहब्बतें बांटने का हुक्म है। फतह मक्का की यहाँ पर बात हुई, करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आम माफ़ी का ऐलान कर दिया। तो ये आम माफ़ी क्या है? इंसानियत के हुकूक हैं। कतई नज़र इसके कि वो किस दीन के साथ ताल्लुक़ रखता है, बस वो जब तुम्हारे पास आना चाहता है, मोहब्बतें समेटना चाहता है, तो इस्लाम ने उसके बारे में बिल्कुल वाज़े फरमा दिए कि उसके साथ मोहब्बतें बांट। मुफ्ती कैसर साहब, इंसानी बुनियादी हकूक जो इस्लाम ने हमें दिए हैं, उनमें से एक तहफ़ुज़ जान भी है, तहफ़ुज़ मिल्कियत भी है, तहफ़ुज़ आज़ादी इजहार राय भी है, इजहार तहफ़ुज़ ज़मीर व एतक़ाद भी है, ठीक है, तहफ़ुज़ आबरू भी है। ये सारे तहफ़ुज़ इस्लाम ने हमें दिए हैं। तो मैं आपसे तहफ़ुज़ जान के मुतालिक पूछना चाहूँगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को तहफ़ुज़ जान के मुतालिक कुछ इरशादात फरमाए हों तो आप उस मुतालिक कुछ इरशाद फरमाओ। बहुत शुक्रिया कारी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने आज इतने प्यारे मौजू का इंतखाब किया, जज़ाकअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद नबी उम्मी व अला आलिही व असहाबिही व अज़वाजिही व बारिक वसल्लम बिअदद मन सल्ला व सलाम। नबी रहमत आलमी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही वसल्लम ने जिस मुआशरे में इस्लाम की तबलीग फरमाई, इस्लाम का प्रचार फरमाया, वो मुआशरा एक ऐसा मुआशरा था जिसमें तमाम मुआशरे के पिसे हुए तबकात के हकूक़ को गसब किया जाता था। ख़वातीन के हकूक़, माओं के हकूक़, बेटियों के हकूक़, बहनों के हकूक़, ऐसे ही जितने भी माशरे के कमज़ोर तबकात थे, ग़ुलामों के हकूक़, ये सब गसब किए जाते थे। बच्चों के इवन के हकूक़, ये उनको हकूक़ नहीं मिलते थे, और लोग छोटी छोटी सी बात पे एक दूसरे का कत्ल कर दिया करते थे। छोटी छोटी से बात से झगड़े शुरू होते और कई कई सौ साल झगड़े चलते। घुड़सवारी पर झगड़े होते, मेले ठेलों पर झगड़े होते, तो कई कई साल, कई कई नस्लें जो हैं वो उनका खमियाजा भुगतती। लेकिन रहमत आलमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस हुस्ने सलूक से, जिस तदबीर से तमाम इंसानों के हकूक़ बयान फरमाए, हकूकुल इबाद में बंदों के हकूक़, वालिदैन के हकूक़, मियां बीवी के हकूक़, बच्चों के हकूक़, बुज़ुर्गों के हकूक़, इस्लाम इस तरह मुलाजिम और मालिक के भी कोई हकूक़ बताया? जी बिल्कुल, इस्लाम ने तो जैसे हमारी बहन बात कर रही थी, जानवरों के हकूक़, घास पौधों के हकूक़ तक बयान कर दिए हैं। तो इस्लाम जैसा मोहब्बत वाला, अमन वाला मज़हब कौन सा हो सकता है? ये हुकूकुल इबाद और इंसानी हकूक़ के मुतालिक भी मुफ्ती साहब बताइएगा, इनका आपस में कोई ताल्लुक है, इंसानी हकूक़ का और हुकूकुल इबाद का? जी बिल्कुल ऐसा ही है, जहाँ पर बात इबाद की आती है तो इबाद के अंदर दूसरे भी शामिल हैं। इसका मतलब सिर्फ ये नहीं हुकूकुल इबाद के अंदर सिर्फ मुसलमानों के हकूक़ हैं, बल्कि हुकूकुल इबाद के अंदर गैर मुस्लिम जो है उनके भी हकूक़ हैं। ऐसे अफराद के जो किसी मुस्लिम ममालिक के अंदर रहते हों, किसी भी मुस्लिम मुल्क के अंदर रहते हैं, जिनको ज़िम्मी कहा जाता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके भी हुकूक़ मुतय्यन फरमा दिए। हाँ, एक ऐसा बंदा के जो मुसलमानों के हवाले से कोई बगावत वाला मामला करता है और बिल्कुल असला लेके सामने आ जाता है, तो फिर मामला इसके बरक्स है। जिस तरह अभी कहा कि जिसने हथियार डाल दिया तो उसके साथ भी अमन और मोहब्बत वाली बात की जाएगी, तो ऐसा ही है बिल्कुल। बल्कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौका पर करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खाना काबा की तरफ इशारा करके फरमाया इसकी हुरमत बड़ी है, इसकी अजमत व शान बड़ी है, लेकिन एक इंसान की अजमत व शान इस खाना काबा से भी बढ़ के है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि खाना काबा को अगर कोई बंदा तोड़ दे, अल्लाह ना करे कोई, सिर्फ समझाने की गरज से अर्ज़ कर रहा हूँ, तो हम उसको कितना कभी बंदा समझेंगे कि इसने कितना बड़ा गुनाह कर दिया? लेकिन खाना काबा से भी बढ़ के एक इंसान की अजमत व शान है कि जिसके समझ लें कि दिल के अंदर ज़ाते बारी ताला है, अल्लाह ताला की ज़ात जिसके अंदर है। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद का जो पैगाम है वो इस बात पे दलालत कर रहा है कि अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हारी शाहरग से भी ज़्यादा करीब है। तो हर किसी के हुकूक़ करीम अका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस्लाम में बयान फरमा दिए, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। सिर्फ मसला ये है कि जब दूसरे लोग हमारा किरदार देखते हैं ना, हमारा अमल देखते हैं, तो फिर वो इस्लाम से दूर होते हैं। मेरा मकसद बयान करने का ये है कि आज अगर हम इस्लाम को सही मानों में पढ़ने के बाद उस पर अमल पैरा हो जाएं, तो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखें 23 साल के अरसे के अंदर करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना मुबारक किरदार पेश किया और आपने लोगों को बताया, फरमाया कि बताओ मेरे अंदर कोई ऐब है या नहीं, तो कोई बंदा ऐसा कोई उंगली नहीं उठा सका कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कुल कायनात के लिए रहमत है, कुल जहान के लिए रहमत है, कि जिन्होंने
एक जानवर की बोली को भी समझा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस जानवर का मालिक कौन है। इसी तरह आपने चिड़िया की बोली को समझा, तो उसके हवाले से करीम आका अलैहि सल्लतु वस्सलाम ने तहफ्फुज़ अता फरमाया। इसमें थोड़ा सा मैं ऐड करूंगी, बहुत खूबसूरत जी, बहुत खूबसूरत बात है कि अगर हम इसको एज अ समझ के पढ़ें और उस पर अमल करें, तो मैं ये इस पर रोशनी डालना चाहूँगी कि अगर हम इन सारे रूल्स पर अमल करते हैं तो ना सिर्फ हमें आखिरत में इसका अजर और सवाब मिलेगा बल्कि दुनिया में भी कामयाबी के लिए आई थिंक ये बहुत ज़रूरी रूल्स हैं। जैसे आज अगर हम स्कूल्स में और बच्चों को, और अगर आप बड़े जो लोग हैं पढ़ रहे हैं, कोई भी डिग्रीज कर रहे हैं, फ्यूचर में जॉब्स ढूंढ रहे हैं, करियर्स इस्टेब्लिश कर रहे हैं, बिज़नेस सेट कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं कितनी कितनी देर लग जाती है एक बिज़नेस को स्टार्ट करके उसको यू नो सक्सेसफुल बनाने तक का, ये जो लंबा सफ़र होता है। अब इस इतने मुश्किल कठिन सफ़र में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वालिटी आपको क्या चाहिए? पेशेंस, सब्र, ना हारने वाली हिम्मत। अब ये जब आप पेशेंस को अडॉप्ट करते हैं, आप सब्र और तहम्मुल से काम करते हैं, तो ना सिर्फ आपको आखिरत में इसका अजर मिल रहा है बल्कि ज़िंदगी में भी आपको इसमें कामयाबी मिल रही है। अभी एक इतना छोटा सा वर्ड है कि सब्र करें, मगर देखिए सब्र करने का फ़ायदा ना सिर्फ अपने लिए है बल्कि रिश्ते जो आजकल हम देख रहे हैं घरों में, छोटी छोटी बातों पर झगड़े लड़ाइयाँ हो रही हैं, आप ज़िंदगी में लोग अपने आप से मायूस हो रहे हैं, तो वो सब क्यों है? क्योंकि हमने सब्र करना छोड़ दिया। हमें इंस्टेंटली हर एक चीज़ का रिज़ल्ट चाहिए, हमें फौरी तौर पे हर चीज़ का फ़ायदा चाहिए। तो ये वो स्किल है जो हम बच्चों को भी सिखाते हैं कि बेटा पेशेंटली आप करेंगे तो आपको सब मिलेगा, वेट करें अपनी टर्न का। इसी तरह जब बड़े होते हैं तो हम उनको कहते हैं सब्र के साथ हर चीज़ मिल जाएगी। शादियाँ होती हैं तो कहते हैं नया रिश्ता है, ना सिर्फ अपने बीवी और मियाँ खावंद के दरमियान सब्र करें, नई फैमिलीज़ के साथ इंटरेक्ट करें, नए रिश्तेदार हैं, हर एक को समझने का मौका दिया जाए, अपने साथ भी सब्र का मामला इख्तियार करें। जिंदगी में कॉलर मौजूद है जी, मोहतरम कौन साहिब? अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है आपको? मेरा सवाल ये है, सना बात कर रही हूँ लाहौर से। और मोहतरम कौन? सना बात कर रही हूँ लाहौर से। जी जी बोलिए। मेरा सवाल ये है कि अर्ली मैरिजेस से बात हो रही है, प्रेशर बहुत ज्यादा होता है हमारे बेटियों पर, तो आज कल की दौर में हम किस तरह से इसको कर सकते हैं? जी आवाज़ साफ नहीं आ रही आपकी। अभी जो बात हो रही थी ना सब्र की, और देखें जहाँ तक हुकूक की बात है, ह्यूमन राइट्स की बात है, तो मैं इसमें एक चीज़ ये भी ऐड करना चाहूँगा कि हम जब स्टडी करते हैं ना, हम पढ़ते हैं, तो हमें अहादीस के अंदर जब जानवरों के हुकूक, चिड़ियों के, ऊंट का हक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमाया एक ख़ातून के हवाले से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो फाहिशा थी और बहुत बुरे काम करने वाली थी। अल्लाह ताला हम सब को ऐसे तमाम जो कभी चीज़ें हैं उनसे महफूज फरमाए। बहरहाल उसका एक अमल बताया, फरमाया कि उसने अमल क्या किया था कि एक जानवर को पानी पिला दिया। अब उस पानी पिलाने का जो अमल था अल्लाह ताला ने उसको कबूल फरमा लिया और उसकी बख्शिश फरमा दी। उसके बरक्स एक ऐसी पारिसा खातून है, एक ऐसी इबादत गुजार खातून है कि जिसने बिल्ली के बच्चे को बांध के रखा और इस बांधने पर, इस जानवर पर जुल्म करने की वजह से उसकी पकड़ हो गई। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि बाज़ नेकियाँ हमारी नज़र के अंदर छोटी होती हैं, हमारी नज़र के अंदर वो नेकी बड़ी होती है। अल्लाह ताला जिस नेकी को कबूल फरमा रहे असल में वही नेकी बड़ी है। और देखें ना, हमारे जो आमाल हैं, हमारे आमाल और जन्नत का कोई तवाज़ुन नहीं है, कोई मुवाजना नहीं है। एक बंदा 10 रुपये ले के कहे जी मुझे मर्सिडीज़ दे दो, तो 10 रुपये और मर्सिडीज़ के दरमियान तो कोई वैल्यू नहीं है, ये तो कोई बराबरी नहीं है। मैं बिला तमसील मिसाल दी सिर्फ मसला समझाने के लिए कि बाज़ दफ़ा हम बड़ी बड़ी नेकियां कर रहे होते हैं और हम उनको अपनी नज़र में बड़ा समझ रहे होते हैं। असल में नेकी वो बड़ी है कि जिसको अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। और सबसे बढ़ के नेकी क्या है कि आप किसी के दिल के अंदर खुशी डाल देते हैं, चाहे वो जानवर है, चाहे वो इंसान है, चाहे कोई भी है। जी जी जी, मुदस्सिर जफर साहब ने हमें इंडिया से हैं, इस्लामी स्कॉलर हैं, जूम पर उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, उनसे हम सवाल करेंगे इस्लामी इंसानी हकूक़ के मुतालिक, ह्यूमन राइट्स के मुतालिक। यहाँ बात चल रही है तहफ़्फ़ुज़े जान के मुतालिक, ठीक है। इस्लाम ने इंसान को तहफ़्फ़ुज़े जान भी दिया है,
और हत्ता के अपनी जान का भी तहफ़ दिया है और गैरों की जान का भी तहफ़ इस्लाम ने हमें दिया है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद के बारे में जब पता चला कि वो दिन को भी रोज़ा रखते हैं, रात को इबादत करते हैं, तो उन्हें ये फरमाया कि आपका अपनी जान पर भी हक है, इसी तरह बीवी का भी तुम पर हक है, इसी तरह मेहमानों का भी तुम पर हक है। तो अपनी जान का भी हक बतलाया, इसी तरह गैरों की जान का भी, किसी को नुकसान नहीं पहुँचाया। यहाँ तक फरमा दिया कुरान ने वमन यक्तुल मुमिना मुतअम्मिदन फजज़ाउ जहन्नम। जी, तो वमन यक्तुल मुमिना मुतअम्मिदन फजज़ाउ जहन्नम खालिदन फीहा। तो जान का तहफ़्फ़ुज़ दिया, कोई किसी को जानबूझ के कत्ल करेगा तो वो हमेशा के हमेशा जहन्नम में रहेगा। तो मुज़फ़्फ़र साहब, आपसे ये सवाल है कि तहफ़्फ़ुज़ जान के मुतालिक इस्लाम ने हमें क्या क्या हुकूक अता फरमाए? जी, आवाज़ आ रही है मुदस्सिर जफर साहब? जी, रापता मुनक़ते हो जी। इस पे थोड़ा सा मैं कमेंट करना चाहूँगा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जिसने किसी एक इंसान को कत्ल किया उसने ऐसी ही जिसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। मुदस्सिर जफर साहब आ गए, जी बताइएगा। जी, रापता मुनक़ते हो गया। जी, मुफ्ती कैसर साहब। जी, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हुक्म इरशाद फरमाया कि जिसने किसी एक इंसान का कत्ल किया उसने ऐसे ही है जैसे पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया, और जिसने एक इंसान को बचाया उसने ऐसे ही जैसे पूरी इंसानियत को बचाया। तो एक इंसान के कत्ल को पूरी इंसानियत का कत्ल करार दिया गया है, तो इससे बढ़ के एक इंसान के जान के तहफ़्फ़ुज़ की बात क्या हो सकती है? ऐसे ही सूरह फुरकान में अल्लाह ताला जहाँ अपने इबादुर्रहमान की खूबियाँ और असाफ़ बयान फरमाता है, तो वहाँ अपने बंदों के, जिनको अल्लाह फरमा रहा है कि मेरे बंदे हैं, हर बंदा दावा करता है कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मैं अल्लाह वाला हूँ, जिन बंदों को अल्लाह फरमा रहा है ये मेरे बंदे हैं, ये मेरे रहमान के बंदे हैं, चूज़न पीपल ऑफ गॉड हैं, उनकी खूबियाँ बयान करते फरमाया कि वो लोग किसी ऐसी जान को कत्ल नहीं करते जिसे कत्ल करना अल्लाह ताला ने हराम करार दिया हो, इल्ला बिल हक, सवाए कत्ले हक के। कत्ले हक क्या है? कसास के बदले में कत्ल, और उसमें भी रियासत जो है वो उसने कत्ल करना होता है, ना कि ख़ुद से जो है वो हमने उसका जो है वो बदला लेना। ऐसे ही जितने ऐसे जरायम जिनकी सज़ा जो है इस्लाम में मौत है, हदूद जो है हदूदों कदूस मरा आर्डीनेंस पाकिस्तान का है, हदूदों की युद्ध आर्डीनेंस, उसके मुताबिक इनसे हक के जितने कत्ल हैं उनसे कत्ल ना हक करार दिया गया है। तो उनमें अल्लाह ताला ने अपने बंदों को फरमाया कि मेरा बंदा वो है जो कत्ल ना हक नहीं करता। तो इंसान की, जैसे कि मुफ्ती साहब बयान कर रहे थे, खुतबा हज्जतुल वदा जो है वो आप कह लें कि इंसानियत का पहला मंशूर है, और उसको यूएनओ की जो हमारा है उसके चार्टर में ये शामिल है, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर कोई फुकियत नहीं है, मसावात है, सबके लिए बराबरी है। ग़ुलामों के हकूक़ बयान फरमाए उसमें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के हकूक़ बयान फरमाए, और एक इंसान की जान की हुरमत के बारे में फरमाया कि जैसे आज का दिन पाकीज़ा है, जैसे आज का महीना, जिस महीने में बात हो रही है माहे ज़िलहज जो है ये हुरमत वाला है, ऐसे ही जो है एक मोमिन, एक मुसलमान, एक इंसान की जान जो है हुरमत वाली है। देखिए, हम जब कोई भी चीज़ देखते हैं ना, ये बड़ा एक ना समझने वाला नुक्ता है, हम जब किसी भी चीज़ को देखते हैं तो हमारा सबसे पहले तसव्वुर किस चीज़ की जानिब जाता है कि यार इसको बनाने वाला कौन है। कोई भी चीज़ हम देख लें दुनिया के अंदर, हम कहते हैं यार ये फलां चीज़ कितनी खूबसूरत है, फलां कपड़े किसी दर्जी ने सिलाई किए तो हम कहते हैं यार ये दर्जी का कमाल देखो कि उसने कमाल कर दिया। तो हम जब किसी भी इंसान को देखते हैं ना, तो अगर दो लफ्ज़ों में बयान करूँ तो हर इंसान कुदरत का शाहकार है, हर इंसान के, अल्लाह ताला ने एक इंसान के जैसा दूसरे को पैदा नहीं फरमाया। तो जब कोई भी इंसान हमारे सामने आए तो हम सिर्फ ये समझ लें कि ये कुदरत का शाहकार है। तो अल्लाह ताला ने हर इंसान को एक जहान करार दिया है, जिस तरह पूरा जहान है इसी तरह हर इंसान खुद से एक जहान है। आप देखते हैं कि हर इंसान के अंदर जज्बात हैं, हर इंसान के अंदर एहसासात हैं, हर इंसान महसूस करता है, हर इंसान अल्लाह ताला का शाहकार है। जब हम इस चीज़ को मद्देनज़र रखेंगे तो मेरा ख्याल है हमें फिर इससे आगे बात करने की गुंजाइश नहीं बचनी कि जब हर इंसान को अल्लाह ताला की तख्लीक समझ के बात की जाए और ये समझा जाए, बल्कि अगर इसको यूँ बयान किया जाए तो मज़ीद मसला वाज़े हो जाएगा। हम अगर किसी और मुल्क में जाते हैं ना, किसी भी और मुल्क में, तो हमें पाकिस्तान का बंदा मिल जाए तो हम कहते हैं यार बड़ी गनी कत है नज़र इसके कि वो लाहौर का रहने वाला है, वो जेलम का रहने वाला है, वो कराची का रहने वाला है।
तो इसी तरह जब भी हमारे सामने कोई इंसान आए, हम सिर्फ ये समझ लें कि पता नहीं हमारी इसके साथ आखिरी मुलाकात हो, पता नहीं इसके बाद जीना नसीब हो कि ना हो, तो अगर इस चीज़ को मद्देनजर रखा जाए तो मेरा ख्याल है अक़वामे मुत्तहिदा ने भी इंसान को बुनियादी हुकूक दिए हुए हैं, कवानीन बनाए हुए हैं इस सिलसिले में, बच्चों को नुकसान नहीं पहुँचाना, बड़ों को नहीं पहुँचाना, अगर जंग कहीं हो जाए तो औरतों पर हमला नहीं करना, इस बारे में कवानीन है। तो आपको लगता है कि हमारे इस दौर में बच्चों के हुकूक पर भी अक़वामे मुत्तहिदा कोई अच्छा कदम उठा रही है, औरतों के हुकूक पर भी देखने में आता है जुल्म हो रहा है बच्चों पर भी बहुत सी जगहों पर, आपकी इस बारे में क्या राय है? आई थिंक जो सब कुछ हो रहा है ऐसा दौर है कि हर कोई उसको खुद देख रहा है, और वो ऐसा कुछ हो रहा है कि ना सिर्फ इस्लाम बल्कि अगर आप किसी भी मज़हब के लोगों से पूछ लें तो कोई भी मज़हब का ऐसा इंसान जो दिल में हमदर्दी रखता है, इंसानियत रखता है, उसे एग्री नहीं करेगा, है ना। तो इसलिए आई थिंक रूल्स बने ज़रूर हुए हैं जो कि एक बहुत ही अच्छी और बात है, मगर रूल्स बनना एक बात है और रूल्स पर अमल करना एक दूसरी। तो आई थिंक जो रूल्स बने हैं उन पर अमल किया जाए, और वो इसीलिए बने हैं कि ताकि उससे आम इंसानों की और ख़ास तौर पे जंग की हालत में लोगों के साथ क्या मामलात करने चाहिए, ख़ास तौर पे बच्चे, नौमौलूद बच्चे, छोटे बच्चे, निहत्ते बच्चे, औरतें जो कि बिल्कुल कमज़ोर हैं, बूढ़े लोग जो बिल्कुल कमज़ोर हैं। तो आई थिंक इससे बहुत ज़्यादा कुछ किया जा सकता है जो हो रहा है और शदीद ज़रूरत है। बहरहाल जो अच्छी बात है वो ये है कि छोटे छोटे नेशंस जो लोग हैं, छोटे छोटे ग्रुप्स हैं, या बड़े लेवल पर अगर नहीं भी हो रहा तो इनफरादी तौर पर, मजमूई तौर पर अगर कोई इदारे इस पर काम कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है, मगर एक बहुत ग्रैंड लेवल पर इस पर काम किया जा सकता है जो कि करना भी चाहिए। ऐसा नहीं लग रहा कि कहीं ना कहीं कि फ़र्क है मुस्लिम और गैर मुस्लिम का, थोड़ा सा फ़र्क रखे तो कवानीन बनाए गए हैं मुसलमानों पर, तो हमने देखा है कि उनके बच्चों पर भी जो हो रहा है आप देख रहे हैं। देखिए कवानीन एक है, मगर यही बात है कि जब हमारी जब किसी समझे, अगर मैं नाम लूँ जैसे आप बिल्कुल कह रहे हैं कि अगर मुसलमान है तो उनके साथ क्या मामला किया जाएगा, किया जा रहा है उनके साथ, और अगर वो गैर मुस्लिम है और गैर मुस्लिम में भी कौन सी नेशन से बिलोंग करते हैं तो उनको वो एक सुपीरियरिटी के दर्जे पे रखकर उनके साथ, उनकी यानी किसी की जान को ज़्यादा इम्पोर्टेंट और महंगा समझा जाए और किसी की जान को उतना इम्पोर्टेंट ना समझा जाए, जबकि ना ही अक़वामे मुत्तहिदा और ना ही हमारा दीन, मुझे नहीं लगता कि कोई भी दीन अगर उसकी असली हकीकत में उसको पढ़ा जाए तो वो कोई भी ऐसी तालीम देता है। लेकिन कारी साहब, मैं आपकी बात में आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, लेकिन मैं थोड़ी सी इसमें एक बात ऐड करना चाहूँगा। अनफॉर्चुनेटली हमारा जो बातें हमें नज़र आ रही हैं, जो ऑब्जर्वेशन है, मुशाहदा है, वो ये बताता है कि UNO के कानून तो बने हुए हैं सबके लिए बराबर, लेकिन जब उसकी इम्प्लीमेंटेशन की बारी आती है तो उस वक्त जब खून मुस्लिम बहता है तो उसमें वो आप फ़लस्तीन के बच्चों की बात कर लें, वहाँ पे शीरखार बच्चों की कैजुअलिटीज़, शहादतें सैकड़ों में नहीं हैं, हज़ारों में हुई हैं। आज तक UNO ने क्यों जो है वो इसराइल पे जंगी जराइम का क्यों उस पर जो है वो लेबल लगा के उस पर पाबंदियाँ नहीं लगाईं? ऐसा खुदा न खास्ता किसी मुस्लिम मुल्क ने किया होता तो आज तक जो है वो दुनिया के अक़वामे आलम, UNO और तमाम अदारे मिल के इंसानी हकूक़ के जो चैम्पियन कहलाते हैं वो उस पर कितनी शदीद किस्म की पाबंदियाँ लगा चुके होते हैं। Exactly, हम यही बात कर रहे थे कि हाँ जी, और एक तो और उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक और आई थिंक अफसुर्द जिस पर हमें ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है कि ना सिर्फ गैर मुस्लिम अपने मुसलमानों को दूसरे तरीके से देख रहे हैं, ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है कि मुसलमान भी अपने दूसरे मुसलमान भाई को किस तरीके से देख रहे हैं और उनको कितना इम्पोर्टेंट समझ रहे हैं और उनके लिए मदद के लिए कितने हाज़िर हैं और कितने खुश दिली से उनके लिए मदद करना भी चाह रहे हैं। आपने एक बात अभी की थी कि जान की हिफाजत, तो उसके लिए मुझे लगता है कि आप आज की यूथ के लिए ये टॉपिक बड़ा इम्पोर्टेंट है इस लिहाज से भी कि जब हम जान की हिफाजत की बात करते हैं तो सबसे पहले अपनी जान की हिफाजत करना भी बहुत ज़रूरी है। ये दौर ऐसा है जहाँ पर बहुत फ्रस्ट्रेशन है यूथ में भी, और सक्सेस के पीछे लोग बहुत शॉर्टकट्स लेकर भाग रहे हैं, और नहीं एग्ज़ाम्स का इतना प्रेशर है, कॉलेज में टॉप करने का इतना प्रेशर है, रिलेशनशिप्स ब्रेक छोटी छोटी उम्र में आपने बना के उनको, अगर आपका कोई सवाल आ रहा है जी हमारे साथ मौजूद है, उसके बाद आपसे जरूर करते हैं जी। कौन? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं आतिफ बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी जी, मेरा मुख्य साहब एक सवाल है, क्या कैसे वो जो पानी आ रहा होता है नहर में ना, उसमें गटर वगैरह या जानवर वगैरह नहाते हैं, क्या उस पानी से हम वुजू कर सकते हैं?
जी मुफ्ती साहब उन्होंने इसका जवाब दीजिए। बिस्मिल्लाह देखें, जहाँ तक पानी का ताल्लुक है, जो पानी बहता हो और उसके तीन औसाफ में से जो दो औसाफ हैं उसके वो बिल्कुल वाजे हों तो ऐसा पानी पाक और साफ ही समझा जाता है। और ये भी एक उसूल है फिक का कि जो निजासत है वो बहते पानी के साथ करार नहीं पकड़ती। और जब अगर तो इस हद तक पानी के अंदर स्मेल पैदा हो गई कि आपको बिल्कुल आपकी अकल भी बता रही है कि यार इसके अंदर निजासत जो है वो गलबा पा चुकी है, तो ऐसे पानी के साथ वुज़ू करना शरान जायज़ नहीं है, बल्कि वुज़ू नहीं होगा उससे। और अगर आपको ये बात आपका जो जन है आपकी अकल ये बात बता रही है कि इसके अंदर निजासत हो सकती है लेकिन इतनी कम मकदार के अंदर है कि पानी उसके ऊपर गालिब है और वो बहता हुआ पानी है, तो उसके एक किनारे पे बैठ के अगर आप वुज़ू करते हैं तो आपका वुज़ू हो जाएगा। जिस तरह मैं अगर आपको खुली खुली मिसाल दूं, अगर आप आज के दौर में रावी के अंदर जाके आप कहें जी मैं वुज़ू कर लूं तो आपका वुज़ू नहीं होगा। और अगर इसके अलावा किसी नहर या आप तालाब है या कोई और छोटी नहर है, कोई दरिया है, तो उसके अंदर अगर आप वुजू करते हैं तो आपका वुजू हो जाएगा। अल्लाह ताला सर साहब, दरिया का जो पानी होता है अक्सर हमने देखा है कि वो गदला गदला सा साफ नहीं होता, उसका रंग ही बदल जाता है, उसमें वुजू कर सकते हैं? जी, जैसे कि मुफ्ती साहब फरमा रहे थे कि माए जारी जो है, चलता पानी, बहता पानी जो है, उससे वुजू करना जायज़ है जबकि उसके तीन औसाफ में से दो वस्फ जो है वो ठीक हों। और वो जो है दरिया का पानी चूँकि मट्टी से चल के आता है तो उसका पानी थोड़ा सा गदला, रंग गदला हो जाता है। रंग, बू और जायका, ये तीन औसाफ हैं। अगर एक बदल गया है, दो ठीक है, तो तब भी आप वजू कर सकते हैं। और पानी जारी जो है ये पाक होता है। अच्छा, ये पाक होता है। अगर आपको महसूस हुआ कि कसैला जायका है और तो हो जाएगा? कसैले से मुराद पानी के अपने कुछ जायके होते हैं, बदबूदार, जैसे कि मुफ्ती ने फरमाया कि उसमें आपको गटर के पानी की या इस तरह की जो है वो स्मेल आ रही है, तो फिर नहीं। पानी तो थोड़े से ज़ाहर है, जो फिल्टर वाटर पीने वाला है वो तो थोड़ा सा बहुत नीचे ज़मीन की गहराई से निकलता है। बेहतर पानी का जायका वो आम पीने वाले पानी जैसा तो नहीं होगा, लेकिन उसमें आपको जो है वो गलाजत की स्मेल और वो इस तरह की चीज़ महसूस ना हो रही हो तो देखा जाएगा कि उसके अंदर निजासत क्या है। देखिए, मिट्टी तो पाक है ना, मिट्टी को आप ये नहीं कह सकते कि मिट्टी ना पाक है। तो जब निजासत उसके अंदर शामिल होगी तो फिर देखा जाएगा। तो जहाँ तक मिट्टी का ताल्लुक है, मिट्टी तो आप जब तयम्मुम करते हैं तो देखें तयम्मुम भी तो पाक मिट्टी से होती है। जी, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से? कम उम्र की शादी के बारे में नहीं आई। अच्छा अच्छा, बात हो रही थी हमारी ह्यूमन राइट्स के मुताबिक साहिबा। हाँ, जो सवाल था इनका, इनका सवाल था वो ये था कि अर्ली मैरिज को इस माशरे में जो हालात हैं, ठीक है ना, तो किस तरह पॉसिबल बनाया जाए, पॉसिबल बनाया जाए। अच्छा, अब सवाल ये है कि अर्ली मैरिज, अब जानने की ज़रूरत ये है कि कितना अर्ली है ना, तो कितना अर्ली। अब हमारे यहाँ पे माशरे में शादियाँ जिस तरह हम देख रहे हैं वो क्या है, एक इवेंट बना देते हैं कि बस शॉपिंग होगी, खूबसूरत लगेंगे, मूवीज़ बनेंगी, वीडियोज़ बनेंगी, और हर चीज़ एक बिल्कुल ड्रामाई अंदाज में पेश की जाती है कि बहुत खूबसूरत एंड हैप्पीली हमेशा के लिए रहना शुरू कर देंगे। जबकि मैं अभी कहीं और भी बात कर रही थी, ज़रूरत इस चीज़ की है कि ये खुशी मनाना एक तरफ है, ज़रूर है, मगर ज़रूरत इस चीज़ की है कि इस बात को समझा जाए और सीखा जाए कि शादी का इंस्टीट्यूशन असल में कहता क्या है। शादी कर लेना सिर्फ एक दो तीन चार पंद्रह दिन का इवेंट गुजार के सिर्फ यू नो सैर और इस तफरीक की ज़िंदगी गुजारना नहीं है। शादी के साथ आती हैं ज़िम्मेदारियाँ, फ़राइज़, हकूक़ और वो सारा कुछ जो आपके लिए जाना, और उससे भी पहले कि निकाह में, अगेन निकाह में आपके क्या हकूक़ हैं और क्या फ़राइज़ हैं, यू नो, ये आपको उसके निकाह के निकाह करने से पहले अपनी बेटियों को और अपने बेटों को ये बात के बारे में आगाही देना बहुत ज़रूरी है। जैसे अगर मैं आपको बोलूँ कि एक एक आदमी को भी अगर वो आप समझते हैं कि इस काबिल है कि ना वो सिर्फ अपने माशी अखराजात, अपने घर के, अपनी आने वाले यू नो जो बच्चे हैं उसका अपना घर है,
उसके अखराजात उठा सके, बल्कि उनको वो पूरी तरीके से सेफ्टी है ना, उनको वो खुशी प्रोवाइड कर सके, उनके लिए फैसले लेने की क्या उसके अंदर डिसीजन मेकिंग स्किल्स हैं। हम देखते हैं आज के दौर में 40 साल के भी अगर लोग हो जाएं, शादियां हो जाएं, तो उनको ये नहीं पता होता कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में फैसला कैसे लेना है, ना सिर्फ अपनी ज़ात को लेकर बल्कि अपने साथ साथ वो अपनी बीवी और अपने बच्चों की भी ज़िंदगी अगर दाव पे लगा रहे हैं तो फिर तो वो अर्ली 40 साल में भी अर्ली है, है ना। तो बिल्कुल मुझे नहीं लगता कि उस उम्र में भी अर्ली है। आप इस सिलसिले में क्या देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है ना, 12 साल की अगर बच्ची हो तो शादी उसकी करवाई जा सकती है। देखिए जहाँ तक बात है ना, एक होता है किसी चीज़ के बारे में उसूल और एक होता है उसका अप्लाई करना। हर मुआशरे के लिहाज से जो जिसामत है, खुराक है और माहौल है, इन तमाम चीज़ों को देखना पड़ेगा। अगर हम इस्लामिक तालीमात को देखते हैं तो यकीनी तौर पे अगर एक बच्ची या बच्चा जब बालिग हो जाता है तो उनकी शादी की उम्र होगी। अब यहाँ पे कसूर ये नहीं कि जनाब उनकी उम्र जो है उसको कम बता दिया गया, इस्लाम ने कम बताया, नहीं। अब वो कसूर वालिदैन का या मुआशरे का कसूर है कि जिसने उसको ऐसा फ़र्द नहीं बनाया कि जो वो शादी के हवाले से तमाम तर चीज़ों को देख सके। यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते कि उसके अंदर इस्लाम के हवाले से बात करना, ये तो बिल्कुल गैर मुनासिब होगा। बात यह है कि इस्लाम ने एक हमें उसूल दे दिया, ठीक है। अब हमने मुआशरे को देखना है कि मुआशरे के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं, माहौल का फ़र्क होता है। आज हम अगर अपने मुआशरे की बात करते हैं तो हमारे मुआशरे के अंदर देखें खुराक की कितनी तासीर है, हम कैसी खुराक इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारे यहाँ माहौल कैसा है। बच्चे और बच्चियों के हवाले से अगर हम रोक लगा दें कि इतनी उम्र के बाद जाके शादी की जाएगी, तो उससे पिछली उम्र जो वो जनाब एक दूसरे के साथ मिल के गुजार रहे हैं, आप ये बताएं कि अगर उनसे कोई गुनाह होता है तो उस गुनाह का जिम्मेदार आप किसको ठहराएंगे? क्या उन लोगों को कि जिन्होंने इस पर रोक लगाई? देखें हर तबीयत के लिहाज से भी देखा जाता है, जिसामत के, जिसना मैंने अभी बतौर तमहीद दर्ज किया, अरब का मुआशरा ऐसा था कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा शिद्दत गर्मी है, खुराक भी बड़ी गर्म होती है, तो इसलिए एक उम्र बता दी गई कि जब बच्चा या बच्ची बालिग हो जाए तो उसकी शादी करना जायज़ है। एक होता है किसी काम का जायज़ होना, एक होता है कि मुआशरे को देख के आप कह देते हैं कि ठीक है, एक बच्ची या बच्चा अगर 14 साल का है, 15-16 साल की उम्र आजकल बताई जाती है कि 16 साल की उम्र में बच्ची की अगर शादी कर दी जाए तो वो मुनासिब है। लेकिन बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं 20, 22 और 25 साल की उम्र तक भी पहुंच जाते हैं, लेकिन उनकी जिसामत और उनका जो माहौल है, पाकिस्तान का कानून तो 18 साल नहीं, 18 साल शादी करने की इजाज़त नहीं, बच्ची की उम्र जब 16 साल की होती है ना, तो उसमें बाज़ जगहों पे इजाज़त दी जाती है कि 16 साल की उम्र में या 17 साल की उम्र में अगर बच्ची का निकाह कर दिया गया तो उसमें इजाज़त है। तो अगर आप 18 साल भी कहते हैं तो इसमें कोई कबाहत नहीं है। जहाँ तक बात है ना, जिस तरह के अभी मोहतरमा ने कहा कि एक बच्चा या बच्ची अगर 40 साल का हो जाता है तो अब देखा जाएगा कि उसके अंदर शादी के हवाले से सलाहियत कितनी है। शादी से मुराद ये नहीं कि सिर्फ एक चीज़ को हम देखेंगे, बाकी भी तमाम चीज़ों को काउंट करेंगे और उसके बाद हम फैसला करेंगे। देखिए शादी ब्याह के जो मामलात हैं, एक तो हमारे माशरे में अनफॉर्चुनेटली बहुत देर तक हिंदुओं के साथ रहन सहन की वजह से, और ऐसे ही हमारा जो सोशल मीडिया और मीडिया और हमारे जो चैनल्स और ड्रामा वगैरह की वजह से या उनसे मेल मिलाप की वजह से हमारे अंदर बहुत से हिंदुवाना कल्चर शरायत कर चुका है, जिस वजह से शादी को इंतहाई मुश्किल बना दिया गया है। शादी जो है वो शादी पे आने वाले मेहमान तो बड़े खुश खुर्रम शादोआबाद होते हैं 2-3 दिन के लिए, लेकिन उसके बाद जब वो अखराजात और कर्ज और वो जो लड़की के घर वाले या लड़का और उसके घर वाले शादी के बाद वो उसको अदा करते हैं तो उनको पता चलता है कि वो शादी खाना आबादी कर बैठे हैं या अपने लिए कोई मसाइल का जो है वो अंबार लगा बैठे हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि शादी को आसान किया जाए, शादी को जो है वो सादगी से करने का जो हमारे माशरे में उसको फ़रोग दिया जाए, उसको इनकर्ज किया जाए, उसकी हौसला अफजाई की जाए। तो शादी अर्ली जो इस्लाम ने कुछ चीज़ों को जल्दी करने के बारे में उसकी जो है वो हौसला अफजाई फरमाई है, जिनमें शादी के बारे में सोचना, बेटियों की शादी के बारे में ये है कि जब उनका अच्छा रिश्ता आ जाए और वो अकेले और बालिग हों तो उनकी शादी जल्दी कर देनी चाहिए, ठीक है। लेकिन इसमें ये बात है, जी जैसे कभी मुफ्ती साहब बयान फरमा रहे थे कि अगर शादी ना करने की वजह से वो किसी बहकावे में आकर बच्चा या बच्ची गुनाह कर बैठते हैं, तो इसमें अगर जो हमारा समझते हैं कि रुकावट डालने वाला फ़र्द है, मिन हैसुल मजमू माशरती तौर पर
या इंफ्रादी तौर पर जो जो लोग इसमें जो है वो रुकावट बने हैं वो सारे इसके जिम्मेदार होंगे जी। देखें अगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह से एक हदीस है, आपने हज़रत अली रज़ी अल्लाह को फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अली तीन कामों में जल्दी करना, नमाज का वक्त हो जाए उसको फिल फौर अदा करना, इसी तरह बच्चा या बच्ची बालिग हो जाए कुफ के अंदर उनका रिश्ता मिल रहा हो, मुनासिब मिल रहा हो तो उनकी शादी के अंदर जल्दी करना, इसी तरह फरमाया कि जब कोई बंदा फौत हो जाता है तो उसकी तजहीज़ व तकफीन के अंदर जल्दी करना। अब बड़ी माजरत के साथ कि हम ये तीनों काम ऐसे हैं कि जिनके अंदर बड़ी ताकत डिले करते हैं। आप उसी तरह करूँगी जिस तरह मैंने शुरू किया, तो आई थिंक वो तालीम देना बहुत ज़रूरी है कि शादी असल में इसका मकसद क्या है और इसका मतलब क्या है वो समझाया जाए, और वो जो भी इस्लाम या हमारा रियासत जो एक रूल सेट करता है उस पर की जाए। और ये बात मुझे बिल्कुल सही कही मुफ्ती साहब ने कि उसको बहुत मुश्किल बनाया गया है, तो इस बात का लोगों को एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है कि ये एक खूबसूरत रिश्ता है, इसका मकसद क्या है, ना सिर्फ दो लोग अपनी ज़िंदगी इस पे सीधे अच्छे तरीके से गुजार सकेंगे बल्कि ये जब हर घर में एक अच्छे तरीके से ये वाला रिश्ता कायम होगा तो पूरी सोसाइटी और पूरा मुल्क भी अच्छे तरीके से ग्रो करेगा। जी हमारे प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म हुआ चाहता है। मुफ्ती ऑनलाइन के इस प्रोग्राम में आज हमने ह्यूमन राइट्स पर बात की है, इस्लाम हमें इंसान के तहफ़ुज़ जान भी देता है, तहफ़ुज़ आबरू भी देता है, तहफ़ुज़ इज़्ज़त भी देता है, इसी तरह से का इजहार की भी इजाज़त देता है, इसी तरह ज़मीर का एतक़ाद जो होता है अकीदा उसकी भी उसका भी तहफ़ुज़ देता है। इंसान के हकूक़ इस्लाम ने वाज़ेह तौर पर मुतय्यन कर दिए हैं। तो ह्यूमन राइट्स के मुतालिक आज बात हो रही थी। मुफ्ती साहब नईमी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, मुफ्ती कासिर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया जी, साहिबा नज़ीर साहिबा आपका भी बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल फिर मुफ्ती ऑनलाइन में मैं क़ारी अतुल मनान आपका मेज़बान इंशाल्लाह हाज़िर होंगे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर।